हाय दोस्तों, मैं योगेंद्रनाथ। आज भक्ति और इबादत की बात करते हैं। हम उस रब को, उस परमात्मा को तरह तरह के नाम से पुकारते हैं, तो उसी परमात्मा और रब के लिए कुछ पंक्तियां आपके समक्ष पेश कर रहा हूं। आशा करता हूं आपको पसंद आएगी। शायर बनकर राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं। शायर बनकर राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं। मोहब्बत तो की है उस रब से, क्या हमने ये गुनाह कर बैठे हैं। शायर बनकर राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं। देखने वाले आशिक कहते हैं, देखने वाले आशिक कहते हैं, शायद उनकी नजर में फटेहाल रहते हैं। उन्हें क्या पता मोहब्बत करके हमने क्या कर बैठे हैं। तमन्नाएं सारी वार दी औरों पर, तमन्नाएं सारी वार दी औरों पर, अब उसकी मोहब्बत दिल में बसाकर हसरत सारी पूरी कर बैठे हैं। शायर बनकर राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं। एक चिराग जो दिल में रोशन हुआ, एक चिराग जो दिल में रोशन हुआ, उसके उजालों से ही सांसों की डोर बांध बैठे हैं। अब गुजर जाएंगे उम्र सारी, अब गुजर जाएगी उम्र सारी, उसकी मोहब्बत में दिल से तो बादशाह बन बैठे हैं। शायर बनके राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं। बादशाहत पाई है फकीरों ने फकीरी पाकर, बादशाहत पाई है फकीरों ने फकीरी पाकर, क्या मोहब्बत है रब की जो हम भी कर बैठे हैं। उम्र तमाम कंकड़ पत्थर बटोरते रहे, उम्र तमाम कंकड़ पत्थर बटोरते रहे, चमक हीरों की भूल जिंदगी उजाड़ बैठे हैं। शायर बनके राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं। खालीपन था जो दिल में, खालीपन था जो दिल में, अनजानी राहों को अपना बनाकर फिर उसकी मोहब्बत दिल में जगा बैठे हैं। वो दीवानगी ऐसी जिसमें होश खो जाए, वो दीवानगी ऐसी जिसमें होश खो जाए, ऐसी मोहब्बत का जाम हम भी पी बैठे हैं। शायर बनकर राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं। मोहब्बत तो की है उस रब से, क्या हमने ये गुनाह कर बैठे हैं। शायर बनकर राह में निकले, लोग आशिक समझ बैठे हैं, आशिक समझ बैठे हैं, आशिक समझ बैठे हैं। थैंक यू, धन्यवाद, शुक्रिया।